होता है उसको रिपेयरिंग का मशीन लिया है मोटरसाइकिल का, जैसा इन्होंने बोर्ड में डाला हुआ है वैसा इनका ये सेंटर है कॉम्प्लेक्स के अंदर। और इधर जो आप देखेंगे सामने, इधर मशीन हमारा रखा हुआ है मोटरसाइकिल रिपेयरिंग का जो व्हील अगर बेंड हो जाता है तो इन्होंने बोर्ड पे भी डाला हुआ है मोटरसाइकिल व्हील रिपेयरिंग का। बाकी भी इंजीनियरिंग का जो भी होता है काम वो करते हैं। ये स्पेशल है मोटरसाइकिल अलॉय व्हील रिपेयर करने का। और मनोज नमस्कार। ओ सॉरी, ये मोटरसाइकिल अलॉय व्हील रिपेयरिंग का मशीन है। यूज़ करते हुए ऐसा ये पूरा इनका वर्कशॉप है, बाकी इंजीनियरिंग का काम चलता है। विलास वो चालू करके अप डाउन करके दिखाओ। बटन मारो। ये वायर आहे ना तिकडनं जोडली होती पण ते थोडा प्रॉब्लेम आल्यामुळे ये मशीन चालू किया है इन्होंने, ये सारा इसका लीवर का फंक्शन है। अच्छा जी, हाँ जी। अच्छा जी, और बताइए। ये हटाओ ना कपड़ा को। हाँ हाँ, ये लीवर है 6। ये पिस्टन है। अच्छा जी, ओके। अच्छा ओके, ये 6 लीवर वाला है। आइए मनोज जी, कैसा रिस्पांस है बताइए आप। रिस्पॉन्स मशीन का एक नंबर है। अच्छा जी, काम भी एकदम बेस्ट क्वालिटी का होता है। अच्छा जी, ओके। अभी तक आपने कितना व्हील बनाया, कितना साल हुआ है ये मशीन लेके आपको? मशीन लेके अभी 1.5 साल हो गया मेरे को। अच्छा जी, कस्टमर का भी रिस्पॉन्स अच्छा है इसमें। अच्छा, रिजल्ट एक नंबर आता रिजल्ट एक है। नंबर आता है। तो आपको ऑलमोस्ट ये व्हील जो है इधर ही चेक करके आप दे देते हैं। हाँ इधर ही चेक। गाड़ी में जैसा चलने वाला है वैसा इधर ही आप चेक करके कॉन्फिडेंस हो जाता है आपको। हाँ वैसा ही चेक ओके। करके जैसा ओके, चेक करके दे देते। अंदाज आप पर व्हील कितना पैसा लगा रहे? एक व्हील का 500 रुपये 600 रुपये जैसा आउट रहेगा। ओके, 5 to 6 रुपये 600 रुपीज़ आप लगाते हैं इसको। ओके जी, बढ़िया है, एक नंबर है क्वालिटी। ओके, कुछ भी मेंटेनेंस वगैरह क्या है आपको पैसा मशीन? भी पेंट होने तो कहीं आउट निकल जाता है। अच्छा जी, मशीन का मेंटेनेंस वगैरह क्या है? मेंटेनेंस कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं। गैस छोड़ के मेंटेनेंस कुछ भी नहीं। वो तो गैस तो कंज्यूमेबल है, मेंटेनेंस में नहीं आता है। मेंटेनेंस में नहीं आता। मशीन का कुछ भी सर्विस का वगैरह आपको कुछ लगता नहीं? कुछ लफड़ा नहीं है, अभी तक कुछ प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम 1.5 साल नहीं। हो गए लेकिन अच्छा जी, 1.5 साल में कुछ प्रॉब्लम नहीं सर्विस का। ओके जी, धन्यवाद जी।